हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल पाठक जी। मेरा नाम है भविंदर पाठक और दोस्तों आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों हमारे पास है ये लेनोवो का आइडिया पैड। आप देख रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पर इसका मॉडल नंबर भी लिखा है। मॉडल है इसका आइडिया पैड 330। तो इसका दोस्तों जो ये मैं आपको दिखा देता हूँ, जो ये पावर वाला बटन होता है दोस्तों, ये इसका काम नहीं कर रहा है। मतलब कि ये जो पावर वाला बटन है ये इसका ख़राब हो गया है, क्योंकि जो दूसरी जगह से जहाँ से हम को स्टार्ट कर सकते हैं वहाँ से ये ऑन हो रहा है, लेकिन यहाँ से दोस्तों ये ऑन नहीं हो पा रहा है। तो हमें इसका ये जो कीबोर्ड है ये चेंज करना पड़ेगा। शायद इस बटन में कोई दिक्कत है। तो दोस्तों आइए हम इसका कीबोर्ड कैसे चेंज करते हैं दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसके सारे के सारे स्क्रू खोल लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसके सारे स्क्रू खोल लिए हैं। तो अब हमें इसे खोलना है। सबसे पहले हम इसका ये डीवीडी राइटर निकाल लेंगे और इसके बाद दोस्तों हम जो इसके लॉक लगे हुए होते हैं इसको खोल लेंगे बड़े ही आराम के साथ में। हमें दोस्तों ये ध्यान रखना है कि कोई लॉक ना टूट जाए। बहुत ही आराम के साथ में ये काम करना है। ये हमने इसको पूरा लॉक कर लिया है और ये हिस्सा इसका अलग हो चुका है। और इसका दोस्तों जो कीबोर्ड होता है वो इनबिल्ट होता है, तो हमें बड़े ही सावधानी के साथ में काम करना होगा। हमें इसका मदरबोर्ड भी निकालना पड़ेगा। तो देखिए अब आगे हम कैसे इसके मदरबोर्ड को निकालते हैं एक एक करके। ये वाले स्क्रू दोस्तों इसमें रह गए थे, तो इन्हें भी हम खोल देते हैं।
देखिए दोस्तों, हमने पुराना ये कीबोर्ड निकाल दिया है। और जो ये नया कीबोर्ड है इसको हम इसमें इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों, हमें इस तरह का एक आयरन गरम कर लेना है और ये आप देखेंगे यहाँ पर ये छेद से हुए रखे हैं, तो इनमें जो छोटी छोटी प्लास्टिक होती है उसे हमें इससे आयरन से गरम करके फैला देना है, जिससे कि हमारा जो कीबोर्ड है वो हिले ना। दोस्तों, इसमें हमारे मोस्टली जो कनेक्शंस हैं वो हो चुके हैं, तो एक बार हम बैटरी कनेक्ट करके इसको देखिए दोस्तों, हमने ये बटन दबा के देखा है और ये हमारा जो लैपटॉप है वो अब सही काम कर रहा है। तो हम इसको जो है
कवर कर देते हैं पहले की तरह ही। दोस्तों इसमें हमें ये वाली हार्ड डिस्क निकाल के ये जो SSD हार्ड डिस्क है ये फिट करनी है। दोस्तों जो हमारी ये दूसरे वाली हार्ड डिस्क है, इसको भी हम जो ये CD रोम है इसे हमें निकाल देना है और इसकी जगह हम ये KD लगाएंगे और KD लगा के हम इसको इसमें लगा देते हैं। देखिए दोस्तों, अब जो है इसका कीबोर्ड वो बिल्कुल सही काम कर रहा है। इसमें डिस्प्ले भी आ चुकी है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो या कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।